नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं सुमित राव। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे जो आपके रूम की जो फिटिंग होती है बिजली की, उसके कनेक्शन हम कैसे करते हैं। कम्प्लीटली बल्ब के, पंखे के जो भी हैं सभी हम आपको अच्छे से बताएंगे। तो यहाँ पे जो है, जैसे आपके घर में रूम होते हैं, ठीक है, तो मैं एक रूम का यहाँ पे बता रहा हूँ। अगर आपको अलग अलग कमरे में करना है तो सेम तरीके से कनेक्शन करिएगा, जैसे मैं एक रूम का आपको बता रहा हूँ इसमें डायग्राम के माध्यम से। ओके, तो अगर आपको पूरे घर की फिटिंग कैसे करते हैं उसके बारे में जानना है, ठीक है, तो उस पर मैं एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा, वो थोड़ी सी लंबी वीडियो बनेगी। तो आज एक रूम के बारे में हम बता देते हैं। तो जैसे एक रूम में कनेक्शन होते हैं वैसे ही सभी रूम में कनेक्शन होते हैं। देखिए, हमारे रूम के अंदर एक तो होता है फैन, ओके, और 2 या 4 लाइट हो सकती हैं, तो मैंने यहाँ पे 2 बना रखी फ़िलहाल, ओके। और एक होता है हमारा पावर का ये मेन बोर्ड, ठीक है। इसकी मदद से इससे हम जो भी हैं अपने जो भी बिजली के उपकरण चला सकते हैं, टीवी वगैरह जो भी है चला सकते हैं। बाकी एक यहाँ पे फ़ैन का वॉल्यूम बटन होता है, जो कि इससे हम क्या कर सकते हैं, उस पर कंट्रोल कर सकते हैं सीलिंग फैन को, और बाकी बटन को हम और जगह यूज कर सकते हैं। तो देखिए कैसे इसके कनेक्शन करते हैं। तो मैं डायग्राम के माध्यम से आपको बता रहा हूँ, ज़रा ध्यान से देखिएगा। दोस्तों, सबसे पहले ट्रांसफार्मर से हमारे जो घर है वहाँ पे 2 तार आता है, एक N होता है, एक P होता है, पॉजिटिव एंड नेगेटिव, ठीक है। जी हाँ दोस्तों, तो मीटर की 2 पिनें होती है। तो मीटर के कनेक्शन तो आपके जो है, जो मीटर लगाते हैं वो करके जाते हैं, तो उसमें तो आपको कोई झंझट नहीं है, ठीक है। पॉजिटिव, ठीक है, ये 2 तार तो आपके ट्रांसफार्मर में जाएंगे, ठीक है। अब ये 2 तार आपके घर में आते हैं, यहाँ से कनेक्शन चालू होते हैं, शुरू होते हैं। ठीक है, सबसे पहले मैं पॉजिटिव के बारे में बता देता हूँ। जो पॉजिटिव तार मीटर से निकलता है, वह जाता है आपकी एमसीबी में, या आपकी जो मेन चाबी होती है, जो मेन की होती है उसके अंदर। तो यहाँ पे ये जो एमसीबी है इसके अंदर जाएगा। तो इसमें दोस्तों 4 पिनें होती है, 2 इनर होती है, 2 आउटर होती है। तो इनर में भी जोड़ सकते हैं आप जो मीटर से निकल रहे हैं, और आउटर में भी जोड़ सकते हैं, आपकी मर्जी है, ठीक है। कोई सी साइड भी आप जोड़ सकते हैं। तो दोनों तार जो है मैं जोड़ देता हूँ। ठीक है, ये आपका पी है, एन एन पी, ठीक है, पॉजिटिव नेगेटिव, ओके, आपके दोनों तार। तो आपकी चाबी तक ये तार आ जाते हैं, यानी कि एमसीबी तक लाइन आ गई है। इसके बाद आपके 2 ही तार ये बाहर निकलेंगी, 2 इसमें इनके रहे हैं। तो यहाँ पे 2 होते हैं स्विच, 1 2, ओके। तो इसके अंदर ये आपका पॉजिटिव निकल गया, ये आपका नेगेटिव निकल गया, ठीक है। पी एन, ठीक है। तो इसके बाद आपके कमरे के अंदर फिटिंग होती है। तो यहाँ पे हमारा बोर्ड है, इसके अंदर 4 बटन है, 1 2 3 4, ठीक है। तो सबसे पहले ये जो हमारे बटन होते हैं, जितने भी होते हैं 1 2 3 4, यहाँ पे 4 बटन है, चारों के अंदर पॉजिटिव जाएगा। चारों के अंदर 2 2 पिनें होती है, ठीक है, 2 2 पिनें होती है चारों बटन में। तो एक एक इस साइड में बना देता हूँ यहाँ पे डायग्राम में। तो इस बटन की
जो एक पिन है यहाँ पे है, ठीक है, एक पिन यहाँ से है, दूसरी पिन यहाँ पे है, तीसरी पिन यहाँ पे, सभी बटन की एक एक पिन, और इस बटन की भी एक जो पिन है वो इधर ले लेते हैं। इस बटन में 2 तारें होती, 2 ही पिन होती है यानी कि, ओके। तो सभी की एक एक तार ले लेनी है, चारों बटन है, सभी की एक एक तार ले लेनी है, और सभी में क्या कर देना है, हमको पॉजिटिव तार दे देना है इस तरह से। तो सभी के तारों को शॉर्ट कर लेते हैं हम, एक एक तारों को, इस बटन की एक तार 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 को, ठीक है। यहाँ पे P पॉजिटिव, यानी कि इनको सभी को एक साथ शॉर्ट कर लिया हमने। और ये जो हमारी लाइन आ रही है, ये पॉजिटिव वाली जो लाइन आ रही है, इसके अंदर डायरेक्टली चल जाएगी, ठीक है, ये लाइन इसी के अंदर चल जाएगी। तो ये पूरा एक साथ जुड़ गया है यहाँ से, ठीक है। अब दोस्तों ये हमारा जो सॉकेट है, इसमें 2 पिन है, एक पिन ये है, एक पिन ये है। तो इनमें से दोनों जो पिन हैं, इनमें से कोई एक बटन हम इसका बना देते हैं इसी सॉकेट का, तो इसके पास में जो बटन है इसी को इसका बना देते हैं। तो यहाँ से इसकी पिन जो है फिर आउट होगी, इस साइड से आउट हो रही है, ठीक है, इस बटन की पिन, और इसकी एक में दे देते हैं, इसमें दे सकते हो, इसमें दे सकते हो, हम इस वाली में दे सकते हैं, पास वाली में। तो यहाँ पे चली जाती है, ठीक है। यहाँ पे पॉजिटिव आ गया इसके अंदर भी, इस बटन के माध्यम से, इस बटन के साथ ये काम करेगा, ओके। अब 1 2 3, इन तीनों के अंदर से भी तार निकलेंगे, 1 2, ठीक है। ये जो 2 बटन हैं हम बल्ब के लिए यूज़ करेंगे, तो हमारे पास 2 बल्ब है, दोनों के लिए अलग अलग बटन हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो बल्ब में 2 तारें होती हैं, ठीक है, 2 तारें होती हैं, 2 इसमें 2 इसमें। तो ये जो अलग अलग निकले हैं, जो पॉजिटिव, एक एक पॉजिटिव एक बल्ब के अंदर हम जो है यहाँ पे दे देते हैं इस तरह से, ठीक है। ये एक तार इसके अंदर चला गया, ये एक तार इसके अंदर चला गया। ये बटन इसके लिए काम करेगा, अब ये बटन इसके लिए काम करेगा, ठीक है। अब एक तार यहाँ पे जो है, यहाँ से इधर निकलेगा, इस बटन से होता है, सीलिंग फैन के लिए है, तो इसको सीलिंग फैन में हमें देना है, तो इसको हम सीलिंग फैन के अंदर देंगे, इस तार को, ठीक है। सीलिंग फैन में 2 तार लगते हैं, पॉजिटिव एंड नेगेटिव, तो हम पॉजिटिव दे रहे हैं, और पॉजिटिव जो है बटन की मदद से, स्विच की मदद से ही जाता है, ठीक है। तो पंखे के अंदर जो है हमारा एक तार चला गया। तो ये तो हो गए दोस्तों सभी पॉजिटिव कनेक्शन। ये जितने भी तार हैं, इधर से हमने इसमें इन किया था पॉजिटिव को, और एक तो यहाँ से निकल के इसमें चला गया, सॉकेट में चला गया, एक इस बल्ब में चला गया, एक इस बल्ब में चला गया, और ये इस स्विच होता है वो फैन में चला गया। तो सभी में एक एक तार चला गया बटन के माध्यम से, ठीक है, सभी के अंदर। तो ये तो हो गए पॉजिटिव के। अब बच रहा है हमारा नेगेटिव, ओके। और नेगेटिव हमारा कहाँ पे जाएगा, सॉकेट की एक तो बची हुई पिन के अंदर जाएगा, ठीक है। जो हमारी सॉकेट की पिन बच रही है, एक तो इसके अंदर जाएगा, ठीक है, इस पिन के अंदर चला जाएगा, ठीक है। यहाँ पे पॉजिटिव बटन से मिल गया, नेगेटिव डायरेक्ट मिल गया, ठीक है। अब यही तार जो है ये बल्ब के अंदर और फैन के अंदर भी जाएगा। किस तरह से जाएगा देखिएगा, ठीक है। ये यहाँ से होता हुआ, तो ये हमारा नेगेटिव बल्ब की एक इस पिन में चला जाएगा, क्योंकि एक एक पिन तो हमने जोड़ दी थी प्लस में, यानी कि पॉजिटिव में जोड़ दी थी। अब हम नेगेटिव में इसको जोड़ेंगे। तो बल्ब की एक एक तार हम ले लेते हैं, और जो है इनको क्या करते हैं,
शॉर्ट कर देते हैं यहाँ से, दोनों के अंदर देना है इसलिए, और यहाँ से इसमें जो है ये नेगेटिव तार हमने जो है इसमें दे दिया है। अब हमारा फ़ैन बचा है, फ़ैन के अंदर भी एक ये जो तार है नेगेटिव ये चला जाएगा। तो ध्यानपूर्वक देख लीजिए, जैसे मैं इस वीडियो में बता रहा हूँ सेम तरीके से ये एक कमरे के कनेक्शन ऐसे होते हैं, ठीक है। अगर आपके कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी कमेंट हो तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। हम आपके लिए फिटिंग से संबंधित या कोई भी डायग्राम हो, मोटर का हो, किसी चीज़ का हो, इन्वर्टर का हो, स्टार्टर का हो, जो भी हो हम आपके लिए लाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से एक तार ये भी फ़ैन के अंदर चला जाता है। तो देख सकते हैं बहुत सिंपल सा है। या मीटर से पॉजिटिव नेगेटिव निकले, एमसीबी के अंदर गए, एमसीबी से निकल करके प्लस सभी बटनों में चला गया, और फिर बटनों से निकल के सभी उपकरण की जो भी चीज़ें हैं सभी में एक एक चला गया, बल्ब में, सॉकेट में, पंखा में, सभी में चला गया। और नेगेटिव जो है वो डायरेक्ट लगता है, सॉकेट में डायरेक्ट लगेगा, बल्ब में भी डायरेक्ट गया है और पंखे में भी डायरेक्ट गया है। तो इस तरह से आप घर की जो है कमरे की फिटिंग कर सकते हो, और सभी कमरे में सेम तरीके से कनेक्शन करेंगे। ओके, बिल्कुल सेम तरीके से जो भी कमरे के दो तार निकले, जैसे एक कमरा था पूरा, इसमें फिटिंग करी है पूरी की पूरी इस तरह से, दो तार निकले नेगेटिव पॉजिटिव यहाँ पे जुड़ जाएंगे। ऐसे ही आपका दूसरा जो कमरा उसमें पॉजिटिव नेगेटिव जो है यहाँ पे आकर जुड़ जाएंगे। तो आज की वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आए प्लीज़ लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।